बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक़द कुन्त फ़ी ग़फ़लतिम मिन हाज़ा फ़कशफ़ना अन्क ग़िताअक फ़बसरुकल यौम हदीद। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला फरमाएगा, यकीनन तुम थे गफलत में इससे, तो हमने उठा दिया है तुमसे तुम्हारा पर्दा, तो तुम्हारी निगाह आज बहुत तेज है।